और ये है गगन, ये साला सपनों में रहता है मगन। अरे बेटा उठ जा, स्कूल नहीं जाना क्या तेरे को आज? नहीं मम्मी, आज मेरे पेट में सिर दर्द हो रहा है, कल से पक्का जाऊंगा। जिंदगी बिना पैसों के है जंड बची कुछ इन घर वालों ने ताने मार मार के बना दी इसकी सुरंग। काश मेरे पास बहुत पैसा होता, सुबह से शाम तक BMW में घूम। अरे भाईजान थोड़ा एसी तेज कर दीजिए। और मुझे इतनी महंगी गाड़ी में देखकर लड़कियां मेरी फैन हो जाती, फिर लड़कियां भी बोलती हाय हैंडसम। साला इतना पैसा होता उनको गिनते गिनते मेरा थूक भी कम पड़ जाता। और इसके बाद जहां भी जाता सब दादा समझते और बोलते जी भाई जी चाय पानी कुछ लेंगे कि नहीं, हफ्ता निकालो सालो। अरे सपने के सौदागर, सपने से बाहर निकल चल।